अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मियां जमील और आपको अपने चैनल मियां बर्ड्स लवर चैनल में खुशामदीद करता हूं। उम्मीद करता हूं सब दोस्त ठीक होंगे। जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें। आज के व्लॉग का आगाज़ मैं अपनी शॉप से कर रहा हूँ। मैंने सोचा कि अपनी शॉप भी दिखाऊँ और पार्ट टाइम मैं शॉप पे होता हूँ और सेकेंड टाइम मैं बर्ड्स का भी देखता हूँ और एक थोड़ा छोटा सा काम और भी है मेरा, वो भी मैं करता हूँ। लिहाजा मैं आपको फिर नेक्स्ट टाइम वो दिखाऊंगा कि मैं कौन सा काम और करता हूँ। चलिए मैं आपको मेरी शॉप दिखाता हूँ अपनी। जी दोस्तों, ये थी मेरी शॉप छोटी सी, और बताइएगा मुझे शॉप मेरी कैसी लगी और मुझे इसमें क्या क्या ऐड करना चाहिए। और मैं सोच रहा था कि यहाँ पे शॉप के अंदर ना मैं इसको ख़त्म करके अपनी बर्ड्स की शॉप बना लूँ। यहाँ पे पिंजरा रख के दाना वगैरह रख के बर्ड्स का काम शुरू कर लूँ यहाँ पे। फिर मुझे लगा कि नहीं ठीक है, मैं ये काम कर लूँ, ठीक हूँ, तो मैं इसी काम को कैरी ऑन रखता हूँ। अभी थोड़ा टाइम शॉप पे बैठते हैं, काम करते हैं, थोड़ा सा कुछ काम आया हुआ वो करके, तो फिर मैं ना ऊपर जाएंगे, बर्ड्स का देखेंगे, अपने बर्ड्स का काम करके। फिर आज इबादत की रात भी है, आज मस्जिद में जाना है, आज माशाअल्लाह शिवरात की रात है, आज नफल इबादत पढ़नी है और जो है आज इबादत करनी है इंशाल्लाह। आज इबादत की रात भी है और आज मस्जिद भी जाना है, शाम को फ्रेश भी होना है। अभी मैं जाता हूँ ऊपर छत पर, थोड़ी देर बाद शॉप पे थोड़ा काम है वो करके फिर मैं ऊपर जाऊँगा और बर्ड्स का देख कर दाना पानी कर उनको चेक कर क्या करें क्या नहीं करें, उनकी रूटीन देख कर फिर मैंने अपनी तैयारी करनी है जो मस्जिद के लिए भी। तो इंशाल्लाह ताला आपको मैं अपनी मस्जिद का भी रिव्यू भी दिखाऊंगा अपना। और चलें अब आपको मिलते थोड़ी देर बाद। जी दोस्तों, अभी मैं आ गया हूँ घर और मेरी मिसेस कह रही थी कि इस वाले स्टैंड को ना यहाँ पे लगा, तो आगे बर्तन वगैरह जो भी है ना यहाँ पे की जगह खाली होती थोड़ी सी, यहाँ पे बहुत तंगी हो रही है। किचन जरा है तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे शॉर्ट सामान भी रखा जाएगा, इसलिए यहाँ पे स्टैंड को लगा देता हूँ मैं, ताकि ऊपर ऊपर और बर्तन वगैरह जो भी है तो ओके ही पर लगा दीजिए। फाइनली गाइस ये हमारा लग चुका है, इसे मैंने लगा लिया। अब मैकेनिक में सारी जितना खा सकता था मैंने कर लिया। देखिए आप, ठीक लगा। हमारे लेगल से को थोड़ा फोन हो जाएगा बर्तन में पानी हो। तो दोस्तों आज मैं आ चुका हूँ ऊपर और ये मेरा हुज़ैफा भी ऊपर आ गया है। देखिए आज तो मुझे प्यारा लग रहा है। एरो को राइस करो, हेलो। चलें पहले कर लेते हैं तोतों का पानी वगैरह चेंज कर, दाना वगैरह चेंज करके फिर हम फ्री होते हैं।
दोस्तों दाना पानी तो चेंज हो गया। आज आपको एक नई चीज़ दिखाता हूँ। कल मैंने इसमें रखे थे उसके पट्ठे निकाले थे ना, वो जो मैंने इसमें डाले थे। देखिए इसमें कोई पट्ठा नहीं है। आपको मज़े की बात ये बताता हूँ, कल इस डोर का मैं लॉक लगाना भूल गया था, इसलिए कल रात को जब सुबह में आया तो ये खुला हुआ था। मतलब के पट्टे सारे यहाँ से बाहर निकल गए। सो अभी इसको हम ऐसे करते हैं, पड़ेगा ये देख कुछ इसके अंदर भी उसके होंगे। ये देखें सारे बाहर निकल आए। फीमेल अंडे उतारने और पट्टे बार बार बीच में बॉक्स में दोबारा घुल जाते हैं, इससे वो शायद डिस्टर्ब हो रही है। इनको ना हम यहाँ से दूसरी जगह भी शिफ्ट करते हैं। हमारे कबूतर भी डिस्टर्ब हुए हैं। आज असर का टाइम हो गया। आज मैं इनका टाइम चेंज करते जा रहा हूँ कि शाम को लेकर आ रहा टाइम असर का या मगरिब तक, तकरीबन 5-6 बजे 5 बजे तक ना, क्योंकि गर्मी आ रही है आगे। सुबह के टाइम तो इनको नहीं खोलना, शाम को ये स्पून से भाई फिर लेते हैं आराम से और वगैरह रहते हैं। देखिए माशाल्लाह कितने प्यारे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखिए इनका माशाल्लाह तेल वगैरह सब कुछ नहीं आतेंगे। ये देखिए कुछ दिन पहले मैं राह का बच्चा भी लेके आया था, उसको भी फीड करवाया था, लेकिन वो अभी उसने शेयर नहीं किया। आज मैं आपसे भी शेयर करूँगा कि राह के बच्चे को मैं कैसे वेट करता हूँ। ये बेगम सला के फरमाइश पे आया था कि बोलने वाला टॉप लाना है, इसलिए मैं लेके आया था। चले अब उसको आपको कुछ चेंजिंग नज़र आ रही होगी आज में। आज मैंने अपने बाल कटा दी, ये देखिए छोटे छोटे होती गर्मी थी ज़रा, मैंने कहा बाल भी बहुत ज़्यादा ख़राब होते हैं। पीछे मैंने रिबॉर्डिंग करवाई तो बालों में ऐसे बहुत ख़राब हो गए थे बाल, इसी में ज़्यादा छोटे छोटे करके बाल किया। मैंने कहा देखते सूट करते हैं, देखते हैं कई लोगों ने कहा था सूट। चलिए आपको कराते हैं दूसरे रूम में और मैं आपको दिखाता हूँ। ये पहले मैं अपने तोतों को पहले फीड इसकी ये है हमारा तोते का बच्चा। हेलो हेलो ओ ओ ओ ओ। ये चमचे से भी खाने लग गया, पहले सीन से खाता था, ट्राई करते हैं सीन से खाता नहीं खाता। जो इसकी अपनी स्ट्रिंग थी वो टूट गई है जाफा से, तो ये घर में पड़ी से मैं चलो फिलहाल गुजारा करते हैं, जब मार्केट जाएंगे तो भूल जाएंगे। जी हम इसको खिला दी फीड। ये माशाल्लाह से अब बड़ा होता जा रहा है। जब ये आया था इसके पर भी नहीं आए हुए थे, बहुत छोटा सा था, तो माशाल्लाह इसके पर भी आए हुए हैं। देखिए माशाल्लाह खुद दिखा रहे खोल के। मिठू मिठू ये देखिए मिठू। चलिए जब इसको रख देते हैं वापिस। जी क्या अभी इसको तोते को भी फीड करा के हम हो चुके हैं इसके फ्री। तो अभी मगरिब का टाइम होता जा रहा है और हम करेंगे इंशाल्लाह शब रात की तैयारी, अपनी इबादत की रात की तैयारी। अभी आपको मस्जिद में भी लेके जाएंगे, वहाँ की व्यू भी दिखाएंगे आपको। फिर मिलते हैं थोड़ी देर बाद। इशा का टाइम हो गया है और माशाल्लाह देखिए चाँद भी बहुत ही प्यारा लग रहा है और फुल मून है इस टाइम। चलें करते हैं मस्जिद जाने की तैयारी।
ये वाइट सूट पहनते हैं मोती कलर का। चले अब फ्रेश होकर तैयार हो गए, फिर मिलते हैं। जी दोस्तों, मैं अब हो गया रेडी। अब चलते हैं हम मस्जिद, जाके अपनी नमाज़ पढ़ते हैं और इबादत करते हैं। इंशाल्लाह आपको मस्जिद की भी थोड़ा व्यू दिखाऊंगा कि हमारी मस्जिद कैसी है। चलते हैं मस्जिद और हम अपना आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह हम फिर हाजिर होंगे अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। और प्लीज़ जो मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ya Rahmanu irham dhafana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ya Ghaffaru ighfir dhunubana. Ya Sattaru ustur uyubana.